नमस्कार दोस्तों, जय जय ललिता जनशक्ति सोसाइटी। आज सुरेश से मिलने आई है। सुरेश वही है जिससे हम हॉस्पिटल पे मिले थे, जिसकी तबीयत बहुत ख़राब थी। आज सुरेश हमारे साथ है, बिल्कुल फाइन है। बट इससे हम इसलिए मिलने आए थे क्योंकि उस समय तो वो अपने स्वास्थ्य के लिए लड़ रहा था और आज ये अपनी परिस्थितियों से लड़ रहा है। तो आज जय जय ललिता जनशक्ति सोसाइटी इसके घर आई हुई है। तो हम इसके घर की तरफ चलते हैं, देखते हैं इसके घर में क्या है, कैसा है और कैसे ये घर चलाता है। तो घर कैसे चल रहा था? अभी तो मम्मी जा रही थी, 2-4 दिन ऐसे खेते जाते। दीदी मम्मी लोग जीजा जा रहे थे काम करने, इतना नहीं चल रहा है। तो ऐसा हो कि तेरा घर भी चल जाए, तेरा पढ़ाई भी चले तो कैसा रहेगा? तो पढ़ेगा नहीं स्कूल जाके? पढ़ना चाहते हैं, है ना, कम से कम 12वीं तक निकाल लेगा तो छोटा मोटा जॉब में वैकेंसी भर पाएगा, है ना। 12वीं निकाल लेगा तो नहीं भर लेगा, छोटा मोटा जॉब पे या कहीं पे भी ऑफिस में काम कर लेगा, है ना। तेरे लिए इजी हो जाएगा घर चलाना, है ना। और तब तक के लिए तुझे चाहिए कि कोई मैनेज कर दे, है ना। तो तेरा घर अगर हम लोग मैनेज करेंगे तो तू पढ़ाई कर लेगा, कर लेगा ना। चल ठीक है।